सावधान ओडिशावासी सप्ताहे कलबल करिब घूर्णिझड़ प्रबल सांगकु हेब कुआपथर माड़ सुसु गर्जन करी माड़ी आसिब पवन भांगी देइजिब घरद्वार। आसंता सप्ताहे जाए राज्य में कालबैशाखी प्रभाव में झड़ वर्षा होपे। विभिन्न स्थान में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा भी होपे। कुआपथर सह वर्षा और बिजुली घड़घड़ी डराइब। 30 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन भी बहीपे। पाणीपाग विभाग विस्तारित आकलन में एभली पूर्वानुमान करिछि। एप्रिल 1 तारिख भितर दक्षिण गांगेय पश्चिमबंग और संलग्न उत्तर ओडिशा उपरे एक घूर्णिबलय सृष्टि होबार संभावना रही। सेभली एप्रिल 1 जाए ओडिशा रे राति तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 1.6 डिग्री रु 3 डिग्री जाए अधिक रहिबार संभावना अछि, किंतु 2 ରୁ 8 तारिख भितर दिन तापमात्रा बढ़ीपे। आभ्यंतरीण ओडिशा और उपकूल ओडिशार विभिन्न स्थान में दिन तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 3 ରୁ 5 डिग्री अधिक रहिपारे बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। गुरुवार राजधानी समेत विभिन्न स्थान में कालबैशाखी प्रभाव में भीषण झड़ वर्षा होइछि। आज उत्तर ओडिशार विभिन्न स्थान में कुआपथर वर्षा सहित बिजुली और घड़घड़ी होइपारे। मयूरभंज, केउंझर, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा और सुंदरगढ़ में झड़ वर्षा आशंका अछि। 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार आशंका करा जाउछि। सेपरि उपकूल ओडिशार बहु स्थान में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा होइपारे। सेपरि शनिवार मयूरभंज और बालेश्वर में घड़घड़ी और वर्षा होइपारे। ब्यूरो रिपोर्ट।